हेलो दोस्तों, नमस्कार। ओम प्रकाश आयुर्वेदा ऑफिशियल में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप दोस्तों? हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि आप खुश हों, सुखी हों और स्वस्थ हों। दोस्तों, आज हम आपको बता रहे हैं कि बदलते हुए मौसम में अक्सर सर्दी और जुकाम की शिकायत ज़्यादा होती है। तो दोस्तों, आज हम आपको सर्दी से होने वाले जुकाम और खांसी के बारे में कुछ उपाय बताएंगे। इससे पहले कि हम आपको उपाय बताएं, आप वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तो दोस्तों, सर्दी के कारण होने वाले जुकाम और खांसी में आप सबसे पहले तुलसी के पत्ते यानी 5-7 तुलसी के पत्ते और 5 काली मिर्च, 2 उसमें यदि आप चाहें तो लौंग भी डाल सकते हैं, और पानी को उबालते हुए उसमें यदि आप थोड़ी सी अदरक या फिर सौंठ, दोनों में से आपके पास कोई भी सामग्री हो तो आप उसे पानी में उबालें। पानी कम से कम आपको 1 पाव तो चढ़ाएं, और जब आपका वो पानी लगभग 100 ग्राम रह जाए तो आप उसको चन्नी में से छान करके उस पानी का आप सेवन करें। दोस्तों, सवेरे और दोपहर को और शाम को यदि आप इसी तरह से ये काढ़ा बना करके सेवन करते हैं तो आपका जुकाम और खांसी बहुत ज़्यादा आपको इसमें निजात मिलेगी। और ये कोई सामान बाहर से आपको लाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सामान आपके अक्सर घरों में ही मौजूद मिलता है। दोस्तों, तुलसी का पेड़ भी आपके आसपास मिल जाएगा, काली मिर्च ये भी आपके पास मिल जाएगी, सौंठ है ये भी आपके पास मिल सकती है। और इसमें अपना स्वाद के अनुसार यदि चाहें तो आप मीठा डालना चाहें तो उसमें आप 5 बतासे भी डाल करके इस काढ़े का भरपूर फायदा ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये आपको हमने जुकाम के बारे में आपको ये बहुत अच्छी फार्मूला जो आपको बताया है, आप इसका सेवन करें। दूसरा, यदि आपको जुकाम के साथ खांसी की भी शिकायत है या फिर बहुत ज़्यादा जुकाम बढ़ा हुआ है तो आप दूध के साथ काली मिर्च का पाउडर पीस करके लगभग 2 ग्राम पाउडर आप दूध के साथ सेवन करें शाम को सोते वक्त, तो आपकी खांसी और जुकाम ये जैसी बीमारी से आप हमेशा के लिए बच सकते हैं। यदि आप इस तरह से हमारे बताए हुए उपाय का फ़ायदा लेना चाहते हैं तो दोस्तों आप इस तरह से इसका फ़ायदा उठाएं। जुकाम और खांसी की ये बहुत ही अच्छी और बेहतरीन दवा है। दोस्तों, यदि आपकी खांसी बहुत ज़्यादा जोर कर रही है तो उसके लिए भी आपको हम एक तीसरा उपाय बताते हैं कि आप अदरक का रस यानी थोड़ी सी आप अदरक लें, उसको कूट करके उसका 1 चम्मच उसका रस निकालें और उसमें 1 चम्मच शहद मिला करके उसे चाटते हैं तो आपको खांसी जैसी बीमारी से भी राहत होगी। दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी वीडियो, आप हमें कमेंट में अवश्य बताएं। यदि आपको हमारी वीडियो से फ़ायदा होता है तो आप इसे लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। इन्हीं शब्दों के साथ हम आपको नमस्कार करते हैं। नमस्कार।